तिनी पिनी पंजाब की धरती से देशों विदेशों च वसे पंजाबी प्यारियां नूं प्यार भरिया सलाम। मैं तुहाडा अपना वीर सक पंजाबी ते तुसीं साडे नाल जुड़े हो वेख पंजाब टीवी दे राहीं। असीं अज पहुंचे हां पाक पतन दे नेड़े टिब्बा नानक सर जिथे गुरु नानक देव होरी 15वीं सदी दे विच अपनी तीसरी उदासी अनुसार भाई मरदाना जी दे नाल इत्थे आए। जगत वसदे पंजाबियों नूं ढेर सत्कार। वेख पंजाब टीवी दी टीम पहुंची है गुरुद्वारा नानक सर टिब्बा अभोर, जिसनों हुण टिब्बा नानक सर आख्या जाता है। श्री गुरु नानक देव जी भाई मरदाने दे नाल पाक पतन आ के इस टिले ते बैठे सन। ऐ वो स्थान है जिथे गुरु नानक देव हुरी आ के बैठे सन। ये पिंड पाक पतन तो 6 किलोमीटर दे पंध ते मौजूद है। इत्थे आवण तो बाद भाई मरदाना जी ने रबाब वजाई ता भजन दे मिठे बोल किसी लकड़हारे दे कन्ना विच पए ता उस बाबा फरीद जी दे 11वीं गद्दी नशीन शेख इब्राहिम जी जिन्हां नूं फरीद सानी भी आख्या जाता है जाके दसिया कि वण जंड शरीं किक्कर बेरी ते झाड़ियां नाल भरे वैराने विच किसी बजुर्ग ने अपने तार रब नाल जोड़ रखे ने। जंगल विच हौका गूंज रहा है कि रब एक है ते असी सारे उस दे बंदे हाँ। शेख इब्राहिम जी बाबा गुरु नानक नूं मिलन लई इस टिब्बे ते आए अते बाबा फरीद जी हुरां दे अशलोक गुरु साहिब नाल सांझे कीते जो बाद विच गुरु अर्जन देव हुरां गुरु ग्रंथ साहिब विच शामिल कीते। अस्थान एक टिले उत्ते है। बाबा फतेहउल्ला शाह जो बाबा फरीद जी की लड़ी विचों ने उन्हां दा मकबरा ते मसीत इस अस्थान की हद अंदर है। गुरुद्वारे दे सेवादार मुसलमान ने गुरुद्वारा बहुत सुंदर बनाया गया है। कंधां उत्ते बहुत सुंदरता नाल बाणी लिखी हुई है। श्री वाहे गुरु जी की फतेह। एक चीज तुहाडे नाल मैं सांझी करदा जावां कि जिथे श्री दरबार साहब अंबरसर की नींह रखदे होया सानू साई मियां मीर जी नजर आउंदे ने, गुरु गोबिंद सिंह होरां दे नाल सांझ वधाउंदे आ साई बुद्धू शाह नजर आउंदे ने, ਉਵੇਂ ਹੀ ਅੱਜ ਦੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸਾਂਝ ਵਿਖਾ ਦਿੰਦਾ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਇੱਕ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਸਾਂਝ ਨੂੰ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕਣੀ ਸਾਹਿਬ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੈ? ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਜੀ। ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ, ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਜੇ? ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਹੀ ਆਏ ਸੀ ਜੀ। ਅੱਛਾ। ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਹੋਣੀ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। ਕਿਹੜੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਤੋਂ ਆਏ ਤੁਸੀਂ ਉੱਠ ਕੇ? ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ। ਅੱਛਾ। ਤਹਿਸੀਲ ਮੁਕਤਸਰ, ਪਿੰਡ ਬਹਿਬਰ। ਅੱਛਾ। ਸਾਡੇ ਕਾਗਜ਼ਾਤ ਵੀ ਪਏ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਸਹੀ। ਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ 35-40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਅੱਛਾ, 35-40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਗੇ ਸਾਡੀ ਦਾਦੇ ਹੋਣੀ ਮੇਰੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਹੈਗੇ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਖੇ ਸੀ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਾਡਾ ਨਾਲ ਹੀ ਮਕਾਨ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ। ਅੱਛਾ। ਹਾਂਜੀ। ਤੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲਗਨ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਲਗਨ ਉਹ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦਿਆਂ ਨਾ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਹ ਬੰਦਾ ਰੱਖਦਾ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹ ਮਤਾ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਬਾਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਹ ਬੰਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਆਪਣੀ ਤਵੱਜੋ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਸ਼ਮਤ ਜਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਨੌਕਰੀ। ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਵਿਚਾਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਬਾਤਨ ਦਾ ਇਰਾਦੇ ਤੇ ਇਹ ਮਾਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾ ਕਰਨ। ਸਹੀ ਗੱਲ। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸੇਵਾ ਹੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਉਹ ਸੇਵਾ ਹੀ ਉਹ ਡਾਢੇ ਨੇ, ਉਹ ਸੇਵਾ ਹੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਇਹੀ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਜੇ, ਤੇ ਐਜ਼ ਅ ਮੁਸਲਿਮ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੋਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੌਲਵੀ ਵੀ ਜੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੇ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਅਹਿਬਾਬ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਜਾਂ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਨੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਇਸ ਸਥਾਨ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਰੁਕਿਆ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਰੁਕਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ। ਅੱਛਾ। ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਨੇ। ਅੱਛਾ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਾਲਕ ਆਣਾ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾ, ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਜਾ, ਥੋੜੀ ਚੜ੍ਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰੱਖ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਜਾਣਾ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਜਾਣਾ ਜੀ।
लेकिन ये भी अल्लाह के बंदे ने बाबा गुरु नानक बड़ी पहुंची यूनिवर्सिटी है जी। तो बड़े लोगों ने इतने पिंड से होर कोई पांच सत्त पिंड से इस तरीके उन्होंने बड़ी मुखालफत की। अखीर जाके फिर उत्थे अल्लाह पाक ने बंदे पेश किए मुसलमान के, उन्हें कहा जी बंदा ठीक है अल्लाह वाला बंदा, तो बाबा गुरु नानक ये भी ठीक है, तो उसी इन्हों ना करो। लेकिन मैं उन्होंने ये गल की थी कि थोड़ी भी कोई इन्नी कमाल है, कमाल अल्लाह पाक ने जोड़ी पेश किया थोड़े को मुँह च कुड़ाया है, मतलब करने वाले होने तो बाकी बाबे होने भी अल्लाह पाक ने आराम बड़ा तां किया है, तो नहीं है बिल्कुल सही है बाबा गुरु नानक। कर साहब आ सांझ वेख के तुहाडे वल्लों मैनूं बड़ी खुशी हुई है, और ये सांझ 47 तो पहले भी सी किते सानू साई मियां मीर जी वल्लों सानू ये सांझ वेखण नूं मिलदी है, किते पीर बुद्धू शाह वल्लों सानू वेखण नूं मिलदी है, किते भाई मरदाने वल्लों वेखण नूं मिलदी है, जो गुरु नानक देव होरां दे पक्के ते सच्चे यार सन और मुसलमान सन। ते बाबे नजमी होरी कहिंदे ने कि तू बिस्मिल्ला पढ़ के मैनूं नानक दा प्रसाद फड़ा, मैं नानक दी बाणी पढ़ के दया हुसैनी लंगर नू। जेड़े लोग गुरधामा बारे या मंदिर मस्जिद बारे बुरा भला सोचते ने या कहते ने, वह लोग इन चीजा तो मुहब्बत तो थोड़े जे आ रही होंगे ने, उन्होंने लोगों को इस चीज का पता नहीं होंगे। तो जी सांझ दिलों की सच्चाई जी है वह 47 तो पहले भी सी, और इन्हों चंगे लोग करके 47 तो बाद भी मौजूद है, और इंशाला क्यामत की सहन होने तक जी सच्चाई है लख जबान ते सप लड़े सच आप तरे दरिया। और रब जड़ा वा वह सच का नाम है, बल्कि भगत कबीर होर भी आख्या कि अव्वल अल्लाह नूर उपाया कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजिया कौन भले को मंदे। कि मैनू भी रब ने बनाया, इनू भी रब ने बनाया, उन्होंने भी रब ने बनाया, फिर मेरे को की हक हासिल है, मैनू की हक हासिल है कि मैं उन्होंने भी बुरा कहां, उन्होंने भी भैड़ा कहां, उन्होंने भी मंदा कहां। सारे रब के बनाए ने, ते अपने अमलों अनुसार अगे बेड़ा पार होना। सोने रब ने भी यही फरमाया कि मैं इंसान के नाल प्यार करदा, ये नहीं फरमाया कि मैं मुसलमान नाल प्यार करदा या मैं हिंदू नाल प्यार करदा या मैं सिख नाल प्यार करदा या ईसाई नाल प्यार करदा या यहूदी नाल प्यार करदा, नहीं। साडे कुराने पाक दे विच भी आउंदा है कि रब्बुल आलमीन वो सारे का रब, तमाम आलम का रब, किसी एक मजहब का किसी एक धर्म का रब नहीं। तो ये ही अज के प्रोग्राम मकाने हैं, तो जिथे तक कोशिश हो सके हजरत इंसान की तजीम की कोशिश करो, अपना ते अपने प्यार का रखो ढेर सारा ख्याल, जीवन वसो तो खिड़ खिड़ हसो, रब रखा।